जीशान भाई कह रहे हैं भाई आप है ना ज़्यादा वीडियो मत बनाओ, नहीं तो मेरे काम को है ना कोई ये सोचेगा कि मेरे से सही से नहीं हो रहा। मगर मैंने बोला कि ऐसे डरने की बात नहीं है भाई, देखो जो जेन्युइन हमारे साथ में जो हो रहा है प्रॉब्लम वो हम तो शेयर करेंगे ही करेंगे लोगों से। धुलवा दो भैया। I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you 285 रुपये में दोनों पार्ट्स आ गए। तो गाइस देख रहे हो चेन का डिफरेंस, ये वाली पुरानी है और ये वाली नहीं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। वेलकम बैक टू दी चैनल गाइस, आप देख रहे हैं एक्सीलेंट राइडर। आप सभी का स्वागत है हमारे एक और आज है 5 तारीख मंगलवार। अभी मैं जा रहा हूं अपनी बाइक का फिर से टाइमिंग चेन का काम करवाने। जो नॉइज़ आ रही थी मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया था कि वो नॉइज़ है ना गई नहीं, वो इस वजह से नहीं गई थी क्योंकि रात भी हो गई थी और प्लस है ना वो पार्ट जो था वो पार्ट शायद मेरे से ना गलत टाइमिंग चेन आ गई है दूसरे कोड की, तो इस वजह से ही वो लूज़ हो रही थी। नहीं तो नई टाइमिंग चेन लूज़ होने का तो कोई सवाल ही नहीं होता इतनी जल्दी। मगर कई भाई लोगों के कमेंट आए, मुझे बहुत अच्छा लगा। उन लोगों ने यही बोला कि मुझे कि आपको है ना गाड़ी का इंजन करवाया है, आपकी गाड़ी के इंजन में वैसी साउंड नहीं रहेगी, वो खुलने के बाद में अजीब सी साउंड करने लगेगा और वो जाती नहीं है साउंड पल्सर की। तो कई जनों के रिप्लाई आए, थैंक यू, आप लोगों ने कम से कम अपना सजेशन तो दिया। मतलब मैं बहुत बेसब्री से इंतज़ार करता हूँ मेरी वीडियो पे कमेंट किया करें, उनका रिप्लाई दे पाऊँ। तो मुझे अच्छा लगता है कि कुछ लोग पूरी वीडियो देखते हैं डिटेल में। और मेरे चैनल पे आपको पता ही है मैं मेंटेनेंस, व्लॉगिंग, पर्सनल लाइफस्टाइल और मॉडिफिकेशन का व्लॉग बनाना पसंद करता हूँ। अपने चैनल पे यही कंटेंट आपको मिला करेगा। तो प्लीज़ जिन्होंने अगर ऐसे ही कंटेंट आपको पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना, क्योंकि नोटिफिकेशन तो उसी की वजह से आपको पता चलेगा कि मैंने कब वीडियो डाली है। और अभी वैसे मैंने हफ्ते में 2 या 3 वीडियो डालने का तो प्रण ले रखा है कि हमें आपके लिए कंटेंट बनाते रहूं और कंटिन्यू डालते रहूं, क्योंकि अपने चैनल को जल्दी से जल्दी ग्रो करना है। फिर देखते हैं जब हम पूरे प्रॉपर हमें सपोर्ट मिलने लगेगा आप लोगों का, तो हम प्रॉपर डेली व्लॉग भी करने लगेंगे कुछ दिनों में। तो मोटो व्लॉगिंग भी अपने चैनल पे मिलता ही है, आपको पता ही है, मोटो व्लॉगिंग भी करता हूँ मैं। तो डेली जो भी मैं अपने लाइफ में मेरे साथ होता है दिन भर, वो सब चीज़ें आपको अपने चैनल पे देखने मिलती है। अभी कुछ दिन से मैं कंटेंट शूट नहीं कर रहा था क्योंकि ना काफ़ी दिन से पहले के जो पेंडिंग व्लॉग्स हैं ना वो मेरे थोड़ा डिले हो रहे थे, इस वजह से मैंने ना शूट करना ही बंद कर दिया था। तो आज जो मैं शूट कर रहा हूँ वो शायद मैं कल एडिट करके डाल दूँ, क्योंकि आज 5 तारीख है। तो आज आऊँगा तो आज ही एडिट करके कल शायद अपलोड कर दूँ। वो थोड़ा मेरे लिए हैट्रिक वाला दिन रहेगा, मगर है ना ये है कि देखते हैं, चलो आज नहीं तो मतलब कल नहीं तो परसों तो आ ही जाएगा ये वाला ब्लॉग, इतना तो कंफर्म है। मुझे अपने आप पे भरोसा है कि हाँ मैं कर लूँगा कल या परसों में अपलोड। तो एडिटिंग में भी टाइम लगता है गाइस, पूरी चीज़ है ना देखनी पड़ती है, कहाँ से आपको क्या चीज़ दिखाना है क्या नहीं दिखाना है। तो वो सब चीज़ों के लिए ना आप थोड़ा सा मेरे को सपोर्ट करो कि जो भी वीडियो देखते हैं प्लीज़ लाइक कर दिया करो वीडियो को, क्योंकि हर वीडियो बनाने में ना खाली ये नहीं है कि शूट कर लिया और डाल दिया रॉ वीडियो, मगर उसमें एडिटिंग का भी बहुत बड़ा हाथ होता है कि आपको एडिटिंग दिखानी पड़ती है। तो अभी मैंने ना दो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रखे हैं, फिल्मोरा और डाविंची रिजॉल्व, तो मैं उन्हीं पे एडिटिंग करता हूँ ज़्यादातर। तो अभी मैं हाथ साफ़ कर रहा हूँ डाविंची रिजॉल्व पे, क्योंकि वो सॉफ्टवेयर मेरे लिए नया है और फ्री वाला वर्जन है ना, तो इसीलिए थोड़ा टाइम तो लगेगा उसको सीखने में। और उसमें ना बहुत अच्छी एडिटिंग हो सकती है अगर मैं उसकी सारी सेटिंगें सीख जाऊँ तो अभी ना मैं ऐसे ही कर रहा हूँ कि ना उसमें कट कर लेता हूँ, क्योंकि उसमें काफ़ी जल्दी है ना आप क्रॉप कर सकते हो। मतलब जो भी बात आप कर रहे हो तो बीच में जो आपको कट लगाने तो वो आसान है उसमें कट लगाना, और जल्दी से एडिट हो जाता है उसमें व्लॉग। मगर यही है कि अभी थोड़ा सेटिंग सीखने में ना टाइम लगेगा। 2-3 बार मेरे से मिस्टेक भी हुई थी। अभी पिछला व्लॉग जो है ना वो थोड़ा आपको अजीब लगा होगा अगर देखने में, तो इसी वजह से कि डाविंची रिजॉल्व पे भी रेंडर करा था मैंने और फिल्मोरा पे भी। तो गाइस मैनेज कर लेना। और ऑडियो साउंड है ना मैंने अपने मोबाइल से दी थी इसी सैमसंग के फ़ोन से, तो पता नहीं लेफ़्ट साइड में ही उसमें साउंड आ रही थी। आगे आपको गाड़ी की कंडीशन दिखा देता हूँ मैं अभी साइड में रोक के
कि अभी ये कैसी लग रही है देखने में। थोड़ा सा नीचे चलते हैं, वहाँ पे दिखाते हैं, क्योंकि यहाँ पे ना पब्लिक गाड़ी की हॉर्न की आवाज़ आएगी ज़्यादा तो वो दिक्कत करेगा। ठीक है, यहाँ पे साइड में लगाते हैं और यहाँ पे थोड़ा ट्रैफिक भी कम आएगा। तो गाइस यहाँ पे लगा लेते हैं, न्यूट्रल कर लिया मैंने अपनी बाइक को। और तो गाइस ये है अपनी सेनोरिटा 2019 मॉडल, जो कि चल चुकी है 96,000 किलोमीटर। तो अभी आपको मैं दिखा दूँ, गाड़ी गंदी बहुत हो रही है मेरी, क्योंकि ना कल मैंने चेन वेन वॉश करी थी डीजल से। तो अभी गाड़ी अच्छे से वॉश मांग रही है, क्लीनिंग मांग रही है। चेन सेट तो मेरा साफ़ है, बाकी ल्यूब करना है, धुलवाने के बाद ही करवाऊँगा। गाड़ी देख लो कितनी गंदी हो रही, डस्ट हो रही है बोरी। कैमरा उतना पता नहीं जस्टिस करता क्यों नहीं है, मगर जो आंखें देख पा रहा है ना वो चीज़ नहीं दिख रहा होगा। यहाँ पे देख लो, यहाँ पे काउल पे दिख रहा होगा आपको कितनी कीचड़ काचड़ हो रही है। तो अभी हम अपनी सेनोरिटा को लेके जाते हैं और अभी देख लो 96,824 किलोमीटर चल चुकी है ये इंजन का काम होने के बाद। बाकी गाड़ी चलने में यार कोई दिक्कत नहीं कर रहा, ना ही आरपीएम गिर रहे हैं। जो आरपीएम पे अटकाया हुआ है वही अटका हुआ है। मगर निशान भाई बोल रहे थे कि टाइमिंग चेन लूज़ होने की वजह से ना बार बार आरपीएम फ्लक्चुएट करेगा, आपका डाउन होगा, गिरेगा, मगर गिर नहीं रहा है, कुछ नहीं हो रहा। अभी मैंने जो पार्ट्स ले रखे हैं ना, तो मैं जेन्युइन बजाज का ही लेकर जा रहा हूँ उनके पास में। टाइमिंग चेन शायद 189 रुपीज़ की आती है, और इसका एडजस्टर जो आता है, टाइमिंग चेन एडजस्टर, वो ऐसे ही आता है 206 रुपये। तो वो मुझे करोल बाग से पड़ गया था 285 रुपये का। अगर मैं शोरूम से लेता तो MRP टू MRP मिलता। तो मेरी पिछली वीडियो जाके आप स्क्रॉल करके देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने जहाँ पे भी पार्ट्स वार्ट्स ख़रीदे हैं करोल बाग से, तो वो आपको अलग से डेलीकेटेड वीडियो दिख जाएगा कि यहाँ से मैं पार्ट्स ख़रीद रहा हूँ। तो अभी कुछ दिन में मॉडिफिकेशन के व्लॉग भी आएंगे, मगर है ना मेरी गाड़ी है ना, अगर मेरा साथ देना पूरा अच्छे से तो मैं आपके लिए मॉडिफिकेशन का भी व्लॉग ले आऊँ। अभी गाड़ी ही 3-4 बार से ज़्यादा खुल चुकी है, और अब शायद 6ठी-7वीं बार होगा जो अब खुलवाऊँगा मैं गाड़ी। तो अभी जिशान भाई को मैंने बताया नहीं है कि मैं आ रहा हूँ, अभी सीधे मैं जा ही रहा हूँ बस उनके पास। मैं कहूँगा भैया मेरे को तो मेरी गाड़ी की साउंड बंद करके दो, साफ सी बात है। मगर वो भी सपोर्ट करते हैं, मगर यही है ना कि अब उनसे कहूँगा कि भैया तुम खुद ही करना मेरी गाड़ी पे काम, अब लड़के वड़के का हाथ नहीं लगवाऊँगा, सीधे भैया तुम बांधोगे। क्योंकि कभी कभी वो बांध रहा है लड़का, कभी वो बांध रहे हैं, तो कोई ना कहीं लूज़ छोड़ दे रहे हैं। पिछले वीडियो में देख ही लिया, इंजन काउल का पेच ही नहीं लगे हुए थे। तो चलो ग्रीन हो गई, चल पड़े हैं अपनी मंजिल की तरफ। तो गाइस फाइनली जिशान भाई की दुकान के पास आई गए हम। यहाँ पे भी कीचड़ काचड़ हो रही है, अच्छा हुआ धुलवाई नहीं गाड़ी, ये तो फिर गंदा हो जाती है। वो गंदी तो होती है यार, चलेगी तो गंदी तो होनी है, मगर ये है कि साफ़ होने के बाद गंदी नहीं करूँगा। आ गए भाई साहब हम। और भाई बढ़िया। मैंने बोला आज बनाते हैं वीडियो यार, वीडियो बहुत ख़त्म हो रही है। चिलवा नहीं है ना, कहाँ गया चिलवा? चलो गाइस मिलते हैं थोड़ी देर में। सो है गाइस, अब आ गए हैं अब जिशान भाई की शॉप पे, और अपनी बाइक वो खड़ी देखो सामने। तो अभी उस पर काम होगा। अभी मैंने बोला कि चलो आपसे इतनी बात कर लेते हैं, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसे अच्छे अच्छे ब्लॉग अपने चैनल पे आते रहेंगे। जिशान भाई कह रहे हैं भाई आप है ना ज़्यादा वीडियो मत बनाओ, नहीं तो मेरे काम को है ना कोई ये सोचेगा कि मेरे से सही से नहीं हो रहा। मगर मैंने बोला कि ऐसे डरने की बात नहीं है भाई, देखो जो जेन्युइन हमारे साथ में जो हो रहा है प्रॉब्लम वो हम तो शेयर करेंगे ही करेंगे लोगों से। अभी जिशान भाई बाहर हैं वो आएंगे नहीं कैमरे पे, मैं ऐसे ही शूट करूँगा, जो काम होगा वो चीज़ दिखाऊँगा, ठीक है। तो मैंने बोला जिशान भाई तुम्हारी गलती कोई कह रहा हूँ मैं वीडियो में कि हाँ भाई आपसे गड़बड़ हो रही है, मगर वो सोच रहे हैं कि भैया मेरे को दिखाओगे, बाद में यही बोलेंगे कि हाँ भाई मेरे से गाड़ी सही नहीं हो रही है। तो चलो जैसा भी है, गाड़ी अगर अच्छे से सही हो जाती है फिर मैं आपको जेन्युइन बताऊंगा कि क्या दिक्कत है। और दोनों टाइमिंग चेन को है ना जोड़ के देखेंगे कि कौन सी लंबी है कौन सी छोटी है क्या है, तो वो चीज़ भी मैं आपको इस वाली वीडियो में दिखाऊंगा, ठीक है। चलो I can feel the
blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me. दोनों मुझे करोल बाग से ये पड़े हैं 285 के, 285 रुपये में दोनों पार्ट्स आ गए। तो गाइस देख रहे हो चेन का डिफरेंस, ये वाली पुरानी है और ये वाली नहीं। और लंबाई देखना, मैं मिला रहा हूँ दोनों को। नई वाली देख लो, नई वाली कितनी छोटी है और पुरानी वाली जो है वो लंबी है। तो नई वाली डालेंगे और पुरानी वाली निकाल देंगे। निकाल दे। अच्छा वो पैसे फिर कम कर देता। इसकी अलग है, न्यू डिब्बा है क्या ये? न्यू पैकिंग है ना, न्यू पैकिंग का दिया उसमें। हाँ। मैं भी कैस्ट्रोल उसमें कैस्ट्रोल का लिखा हुआ ये बदल दिया उन्होंने लोगो। Need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. No, I ain't gonna give. तो गाइस अपनी गाड़ी हो गई फाइनली पूरी कंप्लीट। तो गाइस फाइनली अपनी बाइक हो गई है सर्विस, और इसका इंजन ऑयल भी मैंने हाथ के हाथ चेंज ही करवा लिया क्योंकि वो इंजन ऑयल ख़राब हो चुका था बहुत। तो अभी हम चल रहे हैं, गाड़ी को वॉश करवाएंगे। गाड़ी गंदी हो रही है, मगर साउंड आपको सुना देता हूँ। और इसमें जो टाइमिंग चेन थी ना जो निकली थी पुरानी, वो 220 की दे दी थी गलती से मेरे को। तो गाइस साउंड सुना देता हूँ मैं आपको इंजन की। अब नहीं है, देखो अब साउंड नहीं है कुछ। तो साउंड सही हो गई फाइनली अपनी गाड़ी की। अब गाड़ी को वॉश करवा लेता क्योंकि ऑयल जो इधर उधर लगा हुआ है ना, ये सही है, पास में कर दिया क्लच। कुछ ज़्यादा ही पास में कर दिया ऐसा लग रहा है। तो गाड़ी को वॉश करवाते हैं। गाड़ी अब स्मूथ हो रही है, स्मूथ चल रही है, साउंड भी अच्छी हो गई। निशान भाई को मैंने बोल दिया कि अब कंप्लेन आई तो भाई मैं एक पैसा नहीं दूंगा। मैं परेशान हो गया हूँ, इसको खुलवा के हर बार खुलवा रहा हूँ, बंद कर रहा हूँ। तो निशान भाई कभी 100 रुपये कभी 250 रुपये ले रहे हैं, और अभी भी 100 रुपये दे के ही आ रहा हूँ मैं। कह रहा कि अरे बार बार खोलना पड़ रहा है, टाइम तो लग रहा है। मैं बोला भैया दे तो जा रहा हूँ, मगर कितनी बार खुलेगा, कितनी बार बंद होगा। अब ये है मेहनत कर रहे हैं और ना दे के जाओ तो फिर वही है ना कि अच्छा नहीं लगता। तो मैंने बोल दिया कि अब मैं पैसे नहीं दूंगा अगर अब कोई कंप्लेन आई तो। अभी यहाँ से निकलते हैं और गाड़ी वॉश करवाता हूँ, वो दिखाऊंगा आपको सिनेमैटिक में, ठीक है चलो। तो गाइस अभी मैं एक है ना रेड लाइट पे खड़ा हुआ था, तो 2 बंदे ना मुझे कह रहे भैया आपके इंजन में से धुआं निकल रहा है। मैंने बोला इंजन में से धुआं नहीं निकल रहा, वो ऑयल निकाला था ना पुराना ऑयल, तो वो साइलेंसर पे गिरा हुआ है तो वही जल रहा है। तो ऑयल जलने की वजह से धुआं निकल रहा था मेरे गाड़ी के इंजन के नीचे से। तो अभी है ना यहाँ पे वॉश करवा लेते हैं जिससे कि इंजन थोड़ा क्लीन हो जाएगा ना, तो फिर दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पे मैं वॉश करवाता हूँ और फिर देखते हैं गाड़ी को कि ऑयल का दिक्कत ना है। धुलवा दो भैया। I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe it. तो गाइस फाइनली अभी मैं गाड़ी वॉश करवा चुका हूँ, और अभी अपने पास में एक ऑर्डर आया है, वो ऑर्डर पूरा करूँगा। अब काम पे लग गया हूँ। तो
आपको मैं बता दूं कि जो प्रॉब्लम मेरी गाड़ी में फेस हो रही थी, कई दो भाई लोगों का अपने कमेंट आया था, वो यही बोल रहे थे, कह रहे थे कि गाड़ी को खुलवाना बेवकूफ़ी है, कि खुलवाओ, उससे बढ़िया तो बेच के दूसरी ले लो, वही सही है। मगर है ना, मैं आपको बता दूं, दूसरी गाड़ी लेने में ले सकता था कि यहाँ पे इसको निकालता और इसकी वैल्यू जो मिलती है उसकी डाउन पेमेंट करके मैं निकालता, फिर मेरी एक और किस्त बन जाती। तो मैं अभी फाइनेंशियली इसके लिए स्टेबल नहीं हूँ, तो इसीलिए मैंने इस गाड़ी पे ही पैसे लगाना सही समझा। और मेरे को समझ में भी आ रहा है कि फील्ड में गाड़ी चलानी है ना, तो ज़्यादा लकड़ी लेना फ़ायदा नहीं है। BS6 की गाड़ी लेंगे, उसमें उस हिसाब से प्रॉब्लम भी निकलेगी। नई गाड़ियों में भी प्रॉब्लम आ रही है, तो पुरानी गाड़ी में भी प्रॉब्लम तो भाई देखो आनी बनेगी, क्योंकि जब इतनी चला लिए तो आएगी प्रॉब्लम। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जिन भाई लोग कह रहे थे कि हाँ भाई आपने इंजन खुलवा के ना बेवकूफ़ी करी, इसको नहीं करवा के ना आप नई गाड़ी ले लेते, वो सही रहता और इसकी नॉइज़ नहीं जाती है। तो नॉइज़ चली गई है, मैं आपको बता दूं जेन्युइन। अब जाके मेरा जो पार्ट डला है ना टाइमिंग चेन का, तो वो टाइमिंग चेन मैंने आपको दिखाई दिया कि एक बड़ी एक छोटी हो रही थी, तो वही टाइमिंग चेन का ही प्रॉब्लम था, वो समझ में नहीं आ रहा था, तो थोड़ा डायग्नोस करने में थोड़ा टाइम लग गया। बाकी है ना, जो लड़का मेरी गाड़ी में काम करता था, और भाई ने उन्हें बोला कि भैया, मैंने उसे हटा ही दिया उस लड़के को, क्योंकि वो लड़का है ना काम कई गाड़ियों के काम ख़राब कर रहा था, तो इसी वजह से वो इस बार दिखा नहीं मुझे दुकान पे। तो कह रहे कि मैं नहीं चाहता कि भाई मेरा कस्टमर ख़राब हो जाए, और कोई भी मैकेनिक नहीं चाहता भाई। देखो एक गाड़ी एक बार में सही हो जाती है तो कस्टमर भी खुश हो जाता है कि हाँ भाई मैंने पैसे लगाए तो मेरे को चीज़ अच्छी मिल गई, अच्छी एकदम टाइम से सही हो गई थी। तो अभी मेरे पास में जो ऑर्डर है पोर्टर का, वो यहाँ से 8 किलोमीटर दिखा रहा है, पता नहीं कैसे, जबकि पास ही नहीं है। यहाँ से जाते हैं, शॉर्टकट रास्ता लेंगे, यहाँ से 7.5 किलोमीटर दिखा रहा है। तो गाइज़, इस वीडियो को अगर आपको कुछ भी थोड़ा बहुत अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही मॉडिफिकेशन मेंटेनेंस के व्लॉग आते रहेंगे अपने चैनल पे, या व्लॉगिंग करता हूँ फैमिली व्लॉग, तो वो भी आया करेंगे बीच में आपके एंटरटेनमेंट के लिए। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और सपोर्ट करो हमको, जिससे कि हम आपके लिए और अच्छे व्लॉग्स बनाएं। तो अभी मैं दक्षिणपुरी जा रहा हूँ, ये ऑर्डर पहुँचाऊँगा और देखते हैं 1-2 ऑर्डर करके फिर मैं अपने घर की तरफ हो लूँगा, क्योंकि अभी ज़्यादा गाड़ी पे जोर नहीं देंगे, आगे आज चेक करना है ना, कहीं ज़्यादा लंबा नहीं जाऊँगा मैं गाड़ी लेकर। और जो भी भाई लोगों का कमेंट आ रहा था, तो प्लीज़ मैं उन लोगों से यही कहूँगा कि ऐसे ही कमेंट किया करो, चाहे कुछ भी बात हो वो शेयर करो हमारे व्यूअर्स से भी, और आपकी जो भी आपके मन में जो भी बात होती है वो बताया करो, चाहे मैं आपकी बात का भी उस चीज़ का ध्यान रखा करूँगा कि हाँ भाई आपने जो बात बताई थी। तो वो प्रॉब्लम पता क्या हुआ गाइज़, ऐसा है कि मैं जब करोल बाग से लेकर आया था ना टाइमिंग चेन, मैंने उनसे बोला था कि मेरी पल्सर 150 की टाइमिंग चेन है। मैंने उस टाइम उनको कोड नहीं दिखाया, तो उन्होंने क्या करा, गलती से 220 का टाइमिंग चेन मुझे दे दिया, और वो टाइमिंग चेन इसकी टाइमिंग चेन से थोड़ी सी बड़ी है, 1-2 कड़ी बड़ी है। तो वही वो गलती हो गई मुझसे कि मैंने ना गलती से गलत टाइमिंग चेन ले आया था और वो डलवा दी। उस टाइम पता नहीं चला, उस टाइम उतनी फ्री नहीं हुई थी, मगर उन्होंने बताया जिसान भाई ने कि ना कि ये उस टाइम पता नहीं चल रही थी कि ये दूसरी गाड़ी की टाइमिंग चेन है, और कोड मिलाया नहीं था आपने। कोड मिलाया होता तो सेम इसी की टाइमिंग चेन मिलती, इसी का एडजस्टर मिलता, तो ये दिक्कत होती नहीं। तो अब मैंने टाइमिंग चेन और एडजस्टर दोनों ही चेंज कर दिया अपनी बाइक का, और वो वाली नॉइज़ ख़त्म हो चुकी है। अब गाड़ी का लग रहा है कि हाँ गाड़ी में अब इंजन का काम कंप्लीट हुआ है। बस अब जो भैया ने बांध के दी है, जिसान भाई ने हमारे बांध के दी है गाड़ी, बस ये कहीं से अब पैकिंग वैकिंग इसकी लीक ना हो। मैंने इसीलिए गाड़ी वॉश करवा ली थी अच्छे से, जिससे कि ऑयल लीक ना करे, तो वो पता चल जाए, अगर लीक करता है तो पता चल जाए। क्योंकि पहले के भी ऑयल लगा हुआ था ना, तो इंजन में थोड़ा सा स्मोक आ रहा था। वही भाई लोग कह रहे हैं, पड़ोस में खड़े हुए कह रहे कि भाई इंजन में से धुआं निकल रहा है तुम्हारे। तो मैं बोला वो मोबिल ऑयल है, गिरा हुआ है साइलेंसर पे, वही जल रहा है। तो गाइस, इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं। व्लॉग हो रहा है बहुत लंबा, मैं चाहता नहीं हूँ ज़्यादा वीडियो लंबा हो, जिससे कि आपको
देखने में लंबा लगे वीडियो। और मिलते हैं आपसे फिर किसी प्यारे से व्लॉग में, तब तक के लिए स्टे ट्यून। साइनिंग ऑफ, एक्सीलेंट राइडर, लिव फ्री, राइड हार्ड, बाय बाय। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। ਲੱਕ ਮੇਰਾ ਕਹਿੰਦਾ